हेलो, नमस्कार दोस्तों। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फार्मा विद विक्रम में। आज हम बात करेंगे रेस्पिरा सिरप के बारे में। इस सिरप के क्या क्या यूजेस हैं, बेनिफिट्स हैं, साइड इफ़ेक्ट्स हैं, डोज, पूरा रिव्यू करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो बात करते हैं इस सिरप के बारे में। इस सिरप का प्रयोग दमे वाली खांसी, कफ वाली खांसी, जिसमें व्यक्ति खांसी के साथ साथ अच्छे से श्वास नहीं ले पाता है, व्यक्ति को श्वास लेने में दिक्कत महसूस होती है, तो उस जगह पर इस सिरप का बेस्ट रिजल्ट है। रेस्पिरा सिरप को जैनो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी बनाती है। इसके 100 ml की प्राइस 25 रुपये है और इसमें प्रत्येक 5 ml में एम्ब्रोक्सिल 15 mg में और सल्बुटामोल 1 mg में और ग्यूफेनेसिन 50 mg में होता है। इसमें एम्ब्रोक्सिल जो है ये म्यूकोलाइटिक एजेंट होता है जो बलगम को पतला करने में मदद करता है, तथा इसमें जो सल्बुटामोल होता है ये एक ब्रोंकोडायलेटर है जो श्वास नली और मांसपेशियों को आराम देता है, जिससे व्यक्ति को सांस लेने में आसानी होती है। और इसमें जो ग्यूफेनेसिन होता है जो एक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम को बाहर निकालने का काम करता है। तो इस प्रकार ये तीनों मॉलिक्यूल्स बहुत ही बेहतरीन हैं बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए। अब जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। एक एडल्ट व्यक्ति में इस सिरप को 10 ml दिन में 2 से 3 बार अपने डॉक्टर की सलाह पर ली जा सकती है। और बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। साइड इफ़ेक्ट्स में जी मिचलाना, चक्कर आना, उल्टी, दस्त, मुंह सूखना, एलर्जी, ये सारे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। इसके अलावा अन्य कोई साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिले तो दवाई का सेवन बंद करके तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। तो आज हमने रेस्पिरा सिरप की पूरी जानकारी आपको दी है। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।